उत्तराखंड में मानसून की बारिश से कपकोट क्षेत्र में नुकसान हुआ और तेज बरसात के कारण एक एएनएम सेंटर ध्वस्त हो गया, जबकि कई सड़कें बंद हो गईं। अधिकारियों ने जानकारी दी। मौसम विभाग के अनुसार आज तड़के जिले के विभिन्न क्षेत्रों में बरसात हुई। अधिकारियों ने बताया कि कपकोट में तेज बरसात के स्थित एएनएम सेंटर तबाह हो गया तथा वहां रखा सामान भी नष्ट हो गया। सूचना पर स्थानीय विधायक सुरेश कड़िया व कपकोट के उप प्रभागीय न्यायाधीश सुबह से ही प्रभावित क्षेत्रों के दौरे पर पहुंचे तथा उन्होंने ग्रामीणों से घर में रहने की अपील की। उन्होंने बताया कि बरसात के कारण 1.5 किलोमीटर तक सड़क क्षतिग्रस्त हुई है। वहीं आपदा प्रबंधन अधिकारी शिखर सुयाल से मिली जानकारी के अनुसार बरसात के कारण कई सड़कें अवरुद्ध हो गई थी, जिन्हें बाद में साफ कर दिया गया।